बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मेरा नाम है मोहम्मद नसीम और आप देख रहे हैं ब्यूटीफुल बर्ड लवर। उम्मीद करता हूँ आप और आपके बर्ड सब ठीक ठाक होंगे। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में पिजन्स को कवर करेंगे। मेरी कोशिश होगी कि आज मैं ज़्यादा से ज़्यादा पिजन्स को इस वीडियो में कवर करूँ। और जिन भाइयों ने मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया वो काइंडली सबसे पहले मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब कर दें, ताकि आने वाली नेक्स्ट नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुंच सके। कोई बात हो, सवाल हो या सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो व्यूअर्स, चलते हैं अब हम वीडियो की जानिब। सही तो बैठा नहीं यार। सही तो बैठा नहीं यार।
પછી ગીરા हैं? वो हरी तो तो हम तो बेहतरीन बन सकती हम कोने बैठे तो यार